आता है, वो देखता है वहां कोई नहीं है। एकदम सन्नाटा छाया हुआ है। हरिवंश अपने उजड़े हुए गांव को चारों तरफ से देखता है। तभी उसे एक आत्मा उसकी ओर दौड़ती हुई नजर आती है। हरिवंश अपनी जान बचाकर वहां से भागता है। भागते भागते थक जाने के बाद हरिवंश एक सरकारी स्कूल की बिल्डिंग के बाहर बैठ जाता है। वहां भी उसे सब उजड़ा हुआ दिखता है। तभी दो छोटे बच्चों की आत्मा हरिवंश के पास आती है और उससे कहती है, अंकल, हम तो मासूम से बच्चे थे ना, आपने हमें क्यों मार दिया? अब आपका नंबर है। मैं इन बच्चों को क्यों मारूंगा भला? मैं खुद बेटियों का बाप हूँ। हे भगवान, ये सब क्या हो रहा है मेरे साथ? वहाँ मेरा परिवार भी अकेला है। मुझे लगता है इन सबको कोई गलत फहमी हो रही है। हरिवंश ऐसा मन में सोच रहा होता है कि तभी एक भयानक औरत की आत्मा वहां आ जाती है और हरिवंश से कहती है, जब अपने परिवार से इतना प्यार करते हो तो दूसरों के बारे में कभी क्यों नहीं सोचते? अब तुम मरोगे और बहुत बुरी मौत मरोगे। हरिवंश ये सब देखता है और फिर इधर उधर भागने लगता है। वो भागते भागते वापस नदी के किनारे आ जाता है, मगर इस बार वो देखता है कि वो जहां खड़ा है वहां कोई भी नहीं है। तभी वो देखता है एक और चिट्टी नदी के अंदर जा रही है, जिस पर कुछ आत्माएं हमला करती हैं। हरिवंश को ये पहले समझ में नहीं आता। तभी वो देखता है कि गांव की तरफ से दौड़ती हुई आत्माएं हरिवंश के पास आ रही हैं। अब मेरा बच पाना मुश्किल है भगवान, मेरे परिवार का ध्यान रखना। तभी सामने से आती हुई आत्माएं उस पर जैसे हमला करती हैं। हरिवंश का पांव टकराता है और वो गिरते गिरते बचता है। वो अपनी नजर घुमाता है तो वो देखता है कि नदी पर एक पुल बना हुआ है। ऐसा कैसे हो सकता है? अभी तो यहाँ कुछ भी नहीं था, ये पुल कहाँ से आ गया? हरिवंश को लगता है कि शायद इस मुश्किल घड़ी में उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ये पुल पहले से ही यहाँ होगा, मगर उसने नोटिस नहीं किया। हरिवंश बिना कुछ सोचे समझे उस पुल पर चढ़ जाता है और वहां से दूसरी तरफ भागना शुरू करता है। भागते भागते वो ब्रिज के सेंटर में आ जाता है और यहाँ पहुंचते ही उसकी नजर नदी की दूसरी तरफ पड़ती है, जहां उसका परिवार उसे बुला रहा है। हाँ सुधा, मैं आ रहा हूँ। हाँ बेटा, मैं बस अभी आया। हरिवंश जैसे ही कुछ कदम पुल की दूसरी तरफ दौड़ता है, उन दो बच्चों की आत्माएं उसके सामने आकर खड़ी हो जाती हैं। वो उन्हें देखकर डर जाता है और पलट कर देखता है। वो देखता है बहुत सारी डरावनी आत्माएं उसे घूर रही हैं। नहीं, अब मेरा बच पाना मुश्किल है। मुझे तो मेरा कसूर भी नहीं पता है। पता नहीं ये सब मेरे पीछे क्यों पड़ गए हैं। तभी उनमें से एक आदमी की आत्मा हरिवंश को कहती है, मैं इसे छोड़ूंगा नहीं। इसकी वजह से मुझसे मेरा परिवार छिन गया। इस आदमी का जिंदा रहना बहुत खतरनाक है। अगर आज हमने इसे छोड़ दिया तो ना जाने ये कितने और लोगों को मौत के घाट उतार देगा। मुझे छोड़ दो। आप सबको कोई गलत फहमी हुई है। मैंने किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा। तभी एक दूसरी आत्मा हरिवंश के पास आती है और कहती है, हरिवंश, तुम्हें याद है जब सरकार की तरफ से तुम्हें सरकारी स्कूल बनाने का ठेका नहीं मिल रहा था तो तुमने पैसे देकर वो टेंडर अपने नाम पर ले लिया था। तुम वो 5 साल पुराने टेंडर की बात कर रहे हो? हाँ, क्योंकि मुझे वो प्रोजेक्ट किसी भी कीमत पर चाहिए था। मेरी बेटियां शहर में पढ़ने जाती हैं और वहाँ की फीस बहुत ज्यादा है। मैं गांव में रहने वाला इंजीनियर भला उनके सपनों को कैसे पूरा कर पाता? तो मैंने रिश्वत देकर वो टेंडर अपने नाम करवा लिया था। मगर किसी को इस बात से क्या प्रॉब्लम हो सकती है? हरिवंश के ऐसा कहते ही वो स्कूल के बच्चे उसके सामने आकर कहते हैं, अंकल, अगर आप वो टेंडर नहीं लेते तो आज हम जिंदा होते। इसका क्या मतलब है? इसका सिंपल सा मतलब है अंकल कि आपने बच्चों के भविष्य का ध्यान रखा, मगर गांव में रहने वाले गरीब परिवार के बच्चों का ध्यान नहीं रखा।
तभी आपने टेंडर अपने नाम किया, मगर उसमें भी पैसा बचाने के चक्कर में आपने घटिया मटेरियल का यूज किया, जिसकी वजह से हमारा स्कूल बिना किसी वजह से ही टूट कर गिर गया और हम जैसे सैकड़ों बच्चों की जान चली गई। ये सुनकर हरिवंश का मुंह खुला का खुला रह जाता है। वो कुछ कहता कि तभी एक औरत हरिवंश के पास आती है और उससे कहती है, इंसान नहीं राक्षस है तू, मेरे बच्चों और मेरे पति को खा गया, अब तू मरेगा, तेरे घर वाले तेरे मरने का तमाशा देखेंगे। उन आत्माओं की भीड़ में से 2 आदमियों की आत्माएं निकलती हैं और हरिवंश को हवा में उल्टा लटका देती हैं। उल्टा लटका हरिवंश उनसे कहता है, मेरी गलती माफी लायक तो नहीं है, मगर फिर भी मैं आप सबसे हाथ जोड़कर माफी मांगता हूँ कि मेरी भूल को माफ कर दो। तभी आत्माओं की शक्ति से उल्टा लटका हरिवंश गोल गोल चक्री के जैसे घूमने लगता है। तूने कोई भूल नहीं की इंजीनियर, तूने तो सब सोच समझ कर किया है और जो तूने किया है ना उसे पाप कहते हैं। पाप की माफी नहीं होती, उसकी सजा होती है जो अब तुझे हम देंगे। नहीं नहीं, मैंने कुछ भी जानबूझकर नहीं किया, प्लीज मुझे माफ कर दो, प्लीज जाने दो। हाँ हाँ, आज तुझे इस दुनिया से भेजने ही तो आए हैं। तू शायद भूल रहा है इंजीनियर, तूने गांव का सिर्फ वो स्कूल ही नहीं बल्कि म्यूनिसिपल का हॉस्पिटल भी बनाया था। गांव में ऐसे कई छोटे बड़े प्रोजेक्ट हैं जो तूने पूरे किए थे। और हाँ, आज जो ये तू इस ब्रिज में झूल रहा है ये भी तो तूने ही बनाया था। तुझे अंदाजा भी है कि तेरे बनाए गए सभी प्रोजेक्ट्स का एक जैसा ही हाल हुआ है, तो तू एक दो नहीं बल्कि हजारों मौतों का अकेला जिम्मेदार है। ये सब सुनकर हरिवंश को अपनी सारी काली करतूतें याद आ जाती हैं और वो उन सब से कहता है, हाँ, मैं सब कुछ स्वीकार करता हूँ, मैं सारी गलतियां मानता हूँ, मैं इन सब का दोषी हूँ। मगर हर माँ बाप अपने बच्चों की खुशी के लिए कुछ भी करता है, तो मैंने भी मेरे बच्चों के भविष्य के लिए ऐसा किया था। हालांकि मैं अब ये बात मानता हूँ कि मैंने जो भी किया वो सब गलत था। हरिवंश की माफी से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता और देखते ही देखते वो आत्माएं वहां से एक एक करके गायब होने लगती हैं। हरिवंश को समझ में नहीं आता कि ये सब क्या हुआ। वो हवा में उल्टा लटका हुआ है, उसे पुल पर कोई नहीं दिखता, सब गायब हो जाते हैं। वहां उसके परिवार को चिट्ठी मिल जाती है। वो दूर से ही अपने परिवार को नदी की दूसरी तरफ जाते हुए देखता है। जिस ब्रिज के ऊपर वो उल्टा लटका है वो ब्रिज भी धीरे धीरे गायब हो रहा है। हरिवंश जैसे ही खुद को खुले आसमान के नीचे नदी के बीचों बीच उल्टा लटका हुआ देखता है, वो देखता है कि उसके आसपास उसी की तरफ बाकी की आत्माएं भी उल्टी लटकी हैं। वो उन्हें देखकर डर जाता है। तू और तेरा साथ देने वाले सभी लोग अब इस दुनिया में नहीं हैं और आगे भी जब जब तुझ जैसे लोग ऐसा काम करेंगे हम उन्हें सजा देने आते रहेंगे। इतना कहकर वो सारी आत्माएं हरिवंश पर झपट्टा मारती हैं।